आप सभी अच्छे हो गए। आज हम लोग करेंगे चैन। हाथ लगाए, इस ब्रेड को फिनिश करना है और मेरे अनवेश का कहना है कि मैं जीत जाऊंगा। तो देखती हूँ मेरा अनवेश जीतता है या मैं। चलिए ट्राई करती हूँ। आणि ए मम्मी ए आणि ए मम्मी ए चलो भाई हाल गए। यहाँ पे हम लोग कर रहे हैं कंपटीशन। मेरा और मेरे बेटे के साथ कंपटीशन हो रहा है और ये होगा पॉपकॉर्न के साथ। कौन बिना हाथ लगाए पॉपकॉर्न कितनी जल्दी फिनिश करता है, कौन जीतता है। तो देखिएगा आप भी एंजॉय कीजिए हमारे साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। और पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट में ज़रूर बताना कैसा लगा वीडियो और कौन जीता है। चलिए स्टार्ट करती हूँ। सीधे बैठो। चलिए 1 2 3। हमारे तो सब नीचे गिर गए। मिलती हूँ फिर इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय। बाय बोलो। हाय। खाने बाय बोलो। बाय। नेक्स्ट वीडियो ने तब तक के लिए बाय और थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय। बाय।